कई ऐसे लोग जिनके साथ मजाक हो गया। एक एरन नाम के लड़के की चाची और उसका लड़का उनके घर डिनर पे आए। लड़के ने तुरंत एरन से कंप्यूटर देने को कहा। मना करने पर वो रोता हुआ अपनी मम्मी के पास गया और सारी बात बताई। तो चाची ने एरन को डांटना शुरू कर दिया। जब वो लड़ रहे थे, वो लड़का एरन का खिलौना लेता है और उसे नीचे मार देता है और उस पे कूदने लगता है। एरन को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है। ये खिलौना उसे उसके दादाजी ने दिया था, जो अब दुनिया में नहीं थे। उसने चाची से खिलौने के पैसे मांगे, पर चाची उस पे हंसने लगी और बोली उसकी उम्र खिलौने से खेलने की नहीं है। और फिर एरन की मम्मी भी एरन का साथ देने लगी। उन्होंने चाची पे केस कर दिया, पर उन्हें सबूत चाहिए थे कि खिलौना उसी लड़के ने तोड़ा है और एरन ने गलती से अपना वेबकैम खुला छोड़ दिया था। एरन केस जीत जाता है और उसे 2 लाख रुपए मिलते हैं। फिर चाची को उसके हस्बैंड ने तलाक भी दे दिया।